इस वीडियो में हम जानेंगे चिकन का प्लूरल क्या होता है। चिकन का प्लूरल क्या होगा। चिकन एक सिंगुलर वर्ड है। चिकन का प्लूरल वर्ड होता है चिकन्स। चिकन का प्लूरल वर्ड होगा चिकन्स। चिकन का प्लूरल चिकन्स। इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।